ग्रीष्म हेउ कि शीत आजिर समय प्रति घरे प्रतिदिन एसी रो व्यवहार होउछि। किछि किछि ऑफिस रे 24 घंटा एसी चली थाए, किंतु आमे भूली जाऊ निजर सुविधा देखु देखु आमे बाहर रो वातावरण को केते प्रदूषित करूछे। आमे जेते अधिक एसी व्यवहार करू बाहर रो परिवेश सेते अधिक गरम हेबाकु लागे। भितरे कूलिंग किंतु बाहर रो वातावरण गरम। एयर कंडीशनर अधिक व्यवहार करने द्वारा ग्लोबल वार्मिंग होता कथा गवेषक कहते। तेबे कथारे केते सत्य अछि आसंतु जानिबा। वास्तव में एयर कंडीशनर व्यवहार करने द्वारा सेथिरु विषाक्त गैस बाहरी थाए, जहाँ परिवेश पई घातक होता है। ए गैस गुड़िकरे क्लोरोफ्लोरोकार्बन और हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन सामिल रही। परिवेश उपरे गैस गुड़िकर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। यह गैस गरम सृष्टि करे और ओजोन स्तर क्षयर कारण होता है। समस्या होछि कि आमर परिवेश जेते गरम हुए आमे एयर कंडीशनरिंग सिस्टम सेते अधिक व्यवहार करू। एथिरो परिवेश को बंचाइबा पई निज घर आखपाखरे एपरि किछि गछ लगांदो जा 24 आवर अम्लजान दियंती और जेगुड़िक विषाक्त पदार्थ को शोषण करिबारे सक्षम होइथांती। वास्तव में एसी को रूम रे अम्लजान जोड़िबा और CO2 को अवशोषण करिबा पई जणा जाए। एभली परिस्थिति रे यह बहुत कार्यकारी प्रमाणित होई पारे। या व्यतीत एसी को जेते कम व्यवहार करिवे सेते भलो।